आप सभी का मेरे चैनल करची क्वीन पे। तो चलिए आज एक वन पॉट हेल्दी मील बनाते हैं जिसे कि थुक्का कहते हैं। ये एक नेपाली डिश है। इसमें चिकन, सब्जियां और नूडल सभी को मिला के उबाला जाता है और इसे सूप की शेप में खाया जाता है। इसके लिए मैंने चिकन बॉईल किया है करीबन आधा किलो और इसमें मैंने सिर्फ 2 कप पानी डाला है और कुकर में 2 विसल्स कराए हैं इसको। अब इसमें मैंने जो सब्जियां डाली हैं वो कैरेट है, शिमला मिर्च है और बंद गोभी है। आप चाहें तो इसके अंदर ब्रसेल्स स्प्राउट्स या कोई फूल गोभी भी डाल सकते हैं, जो भी सब्जी आपको पसंद है। इवन स्प्रिंग अनियंस भी आप इसमें डाल सकते हैं। उन्हें बारीक बारीक काट लीजिए आप। और इसमें जो मसाले जाएंगे, थोड़ा हरे धनिया की पत्ती जो मैंने बारीक काटी है और थोड़ी सूखी हुई लाल मिर्ची मैंने बारीक बारीक काटी है और मैंने अदरक और जिंजर के पतले पतले स्लाइसिस में इसको काट लिया है, क्योंकि ये थोड़ा थोड़ा जब आप सूप पिए और मुंह में आते हैं तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ड्राई रेड चिली इसलिए क्योंकि इससे इसमें बड़ा अच्छा स्वाद आता है तुक्के में। और तुक्का बनाने के लिए आपको चाहिए प्री बॉइल्ड नूडल्स। ये मार्केट में आसानी से मिल जाती हैं। 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर और बस आधा चम्मच नमक का और थोड़ी सी काली मिर्ची जो मैंने मोटी मोटी कूट के रखी हुई है। तो अब देखिए कैसे बनाना है। एक पैन में करीबन 2 चम्मच एक तेल गरम कीजिए। उसके अंदर वो जो अपने बारीक कटा हुआ स्लाइस किया हुआ अदरक और लहसुन था वो डाल दीजिए और इसे सिर्फ 1 मिनट तक भूनिए हल्का सा। जब ये इसके एजेस गोल्डन हो जाएं तो आप इसके अंदर वो जारी कटी हुई जो है वो सारी सब्जियां डाल दीजिए। अब ये सब्जियों को बहुत ज्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ 1 मिनट हल्का सा पकाना है, क्योंकि सब्जियां इसमें थोड़ी क्रंची ही स्वाद लगती हैं। तो ये मैंने सब्जियां थोड़ी सी डाली, 1 मिनट चलाया। उसके बाद इसके अंदर मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया, आधा स्पून। और इसके अंदर हम अपना जो लाल मिर्च हमने काट के रखी थी सूखी हुई वो डाल दी। आप चाहे तो और स्पाइसी चाहिए तो हरी मिर्च भी काट के डाल सकते हैं। हल्का सा चलाइए। अब मैं इसमें डालूंगी चिकन के जो मैंने बॉईल करके थे पीसेस और वो सारा पानी जिसमें मैंने चिकन को बॉईल किया था वो सारा सूप भी आप इसके अंदर डाल दीजिए। अब ये मैंने कॉर्नफ्लोर को 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर जो हमने लिया था 2 चम्मच पानी में घोल के इसमें डाल दिया। इसको थोड़ा सा थिक करेंगे, बहुत ज्यादा कॉर्नफ्लोर नहीं डालेंगे। और थोड़ी सी काली मिर्ची और टेस्ट बढ़ाने के थोड़ा सा हरे धनिया की पत्ती जो हमने चॉप करके रखी थी। बाकी हम इसको गार्निश करेंगे। अब ये नूडल्स भी इसमें प्री बॉइल्ड है, ये आप डाल दीजिए। मार्केट में इसका पैकेट मिल जाता है, ये से छौका नूडल्स, चाउमीन, चॉपसी कुछ भी बना सकते हैं। बहुत बढ़िया रहती है नूडल्स। और इन्हें बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना, क्योंकि नूडल्स ऑलरेडी प्री बॉइल्ड होती हैं और सब्जियां हमने क्रंची ही रखनी है। चिकन हमारा ऑलरेडी बॉइल्ड है। बस इसको एक उबाला आने तक आप उबालिए और इसको ढककर 3 मिनट, करीबन 3 से 4 मिनट आप मैक्सिमम से पकाइए। तो जब आप इसका ढक्कन खोलेंगे 3-4 मिनट के बाद आप देखेंगे कि नूडल्स आपके जो है वो पक गए हैं। नूडल्स को बहुत ज़्यादा मत पकाइए, वो भी बहुत ज़्यादा गली हुई स्वाद नहीं लगती। और सब्जियां तो हमने क्रंची रखनी है। तो लीजिए हमारा थुक्का तैयार है। तो आइए इसे सर्व करते हैं गर्मा गर्म। आप चाहे तो इसके साथ सोया सॉस सर्व कर सकते हैं, चिली सॉस डाल सकते हैं। मेरे घर में सबको ये थोड़ी सी चिली सॉस के साथ ज़्यादा स्वाद लगता है। सोया सॉस के साथ फिर ये चाइनीज़ की तरफ इसका हो जाता है। तो ये मैंने सारा थुक्का और उसका सूप डाल दिया। ये मैंने थोड़ी सी इसके ऊपर अब चिली सॉस और जो मैंने बारीक हरा धनिया पत्ती काटी थी वो मैं इसके ऊपर डालूंगी। तो लीजिए, मजा लीजिए इस मजेदार गर्मा गर्म थुक्का का, जो कि बहुत हेल्दी वन पॉट मील है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक बटन पे क्लिक जरूर कीजिए। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। धन्यवाद आपका।